क्या आपको पता है कि शादी की 6 स्टेजेस हैं और अक्सर अक्सर कपल इसमें हार जाते हैं। शादी महज एक रिश्ते का नाम नहीं, ये एक सफ़र है और ये बिल्कुल बाकी सफ़र की तरह ये मुख्तलिफ़ स्टेजेस से होकर गुज़रती है। और जो लोग इस सफ़र को खूबसूरत बनाते हैं वही असल ज़िंदगी जीते हैं। जो इस सफ़र को बेहतरीन अंदाज में मैनेज करके जीते हैं वही इसमें सही जीते हैं। शुरू में सारे कपल अपने आप को परफेक्ट समझते हैं, लेकिन असल टेस्ट तब होता है जब आपकी एक्सपेक्टेशन और उम्मीदें दम तोड़ने लगती हैं। तो अगर हम बात इनकी स्टेजेस की करें तो शादी की सबसे पहली जो स्टेज है उसको कहते हैं ड्रीम फेज़। फर्स्ट फेज़ इज़ कॉल्ड ड्रीम फेज़। ड्रीम फेज़ ख्वाब की दुनिया होती है। ये इसमें एक्सपेक्टेशन, लव, रोमांस, इंस्पायरेशन हर चीज़ नई लगती है। हर रास्ते खूबसूरत लगते हैं। हर चीज़, हर हवा, हर चीज़, जो भी चीज़ आपको दिखाई देती है वो बहुत खूबसूरत लगती है। हर बात नया ख्वाब बनती है और उससे आप नई ज़िंदगी को एक ख़याली दुनिया में चले जाते हैं और दोनों एक दूसरे को परफेक्ट समझने लग जाते हैं। दोनों एक ख़याली दुनिया में ड्रीम फेज़ में रहना शुरू करते हैं और उनके नज़रिए के मुताबिक हमसे बेहतर दुनिया में कोई नहीं है और वो एक बहुत खूबसूरत ज़िंदगी का ख़यालात अपने ज़हन में पैदा कर लेते हैं। उसके बाद स्टेज 2 शुरू होती है जिसे कहते हैं डिस्कवरी फेज़। जी, डिस्कवरी फेज़ के अंदर क्या होता है कि वहाँ पे आपकी जो एक्सपेक्टेशन है उनका टेस्ट होना शुरू हो जाता है। आप उसको गौर करना शुरू करते हैं। आप डिफरेंसेस और एटीट्यूड, रवैये, आदात का फ़र्क निकालना शुरू कर देते हैं, जिसमें आदात, डिफरेंसेस और बहुत सारी लाइफ की जो एक्सपेक्टेशंस हैं उनमें डिफरेंस आना शुरू हो जाता है। बहुत सारी बातों का डिफरेंस आना शुरू हो जाता है। बहुत सारे प्रॉमिस जो हैं उनमें डिफरेंस आना शुरू हो जाता है। तो अब ये वो स्टेज है जिसमें जो आपको डिसाइड करवाती है कि क्या आपने इन डिफरेंसेस को स्टडी करना है, अंडरस्टैंड करना है या इनको इग्नोर करना है। जो लोग उनको अंडरस्टैंड करने की तरफ जाते हैं वो अपनी ज़िंदगी को बेहतरी की तरफ लेके जाते हैं और जो लोग यहाँ इस स्टेज पे आके इग्नोर करना शुरू करते हैं वो पैनिक हो जाते हैं, वो दुख में रहना शुरू करते हैं, वो तकलीफ़ में रहना शुरू करते हैं। जब स्टेज 2 ख़त्म होती है तो उसके बाद स्टेज 3 शुरू होती है। स्टेज 3 सबसे ख़तरनाक स्टेज है जिसे डिसअपॉइंटमेंट स्टेज कहते हैं। ये वो स्टेज है जहाँ पे आपकी एक्सपेक्टेशन दम तोड़ने लगती हैं, आपकी उम्मीदें टूटनी शुरू हो जाती हैं, वो बिल्कुल मरने लग जाती हैं और आप बहुत मायूस हो जाते हैं, बहुत पीछे चले जाते हैं। यहाँ आपकी ईगो आपके रिश्ते में आनी शुरू हो जाती है। ईगो हमेशा हर बंदा अपनी ईगो को आगे रखता है और ईगो को सामने रखते हुए अपने रिश्ते को तोड़ देता है। बहुत सारे कपल यहाँ पे गिव अप कर देते हैं, यहाँ पे अपने रिश्ते को छोड़ देते हैं, यहाँ पे अलहदगी इख्तियार कर लेते हैं। ये बहुत ख़तरनाक स्टेज होती है, लेकिन जो लोग इस स्टेज को झेलते हैं, बर्दाश्त करते हैं, उसके बाद वो स्टेज 4 में चले जाते हैं। उस स्टेज 4 का नाम है रीबिल्ट फेज। जी, रीबिल्ट फेज के अंदर वो दोबारा अपनी बुनियाद को, अपनी फाउंडेशन को, अपनी मैरिज को प्रैक्टिकल लाइफ में बदलने के लिए दोबारा उसको रीबिल्ड करना शुरू करते हैं। इस बिल्डिंग की बुनियाद दोबारा से रखते हैं। वो बिल्डिंग जो पहले ख्वाबों पे रखी थी, जो ड्रीम पे रखी थी, वो चिकनाचूर हो चुकी होती है। दोबारा वो दोनों ईंटें लेके अपनी हैसियत के मुताबिक उस बिल्डिंग को दोबारा फाउंडेशन देते हैं। उसमें सबसे पहले जो टूल इस्तेमाल होता है वो है कम्युनिकेशन। आपस में बेहतर कम्युनिकेशन करते हैं, आपस में डिफरेंसेस को ख़त्म करने के लिए बातचीत करते हैं। नंबर 2, सेक्रीफाइस करते हैं, बहुत सारी चीज़ें कुर्बान करते हैं, बहुत सारी चीज़ें छोड़ते हैं। इसके अलावा कुछ जो है वो चीज़ों को कंप्रोमाइज़ करते हैं, चीज़ों को कंप्रोमाइजिंग करना सीखते हैं, बहुत सारी चीज़ों को अंडरस्टैंड करते हैं, एक दूसरे को अंडरस्टैंड करवाते हैं, समझाते हैं। उसके बाद एक नई फाउंडेशन रखते हैं। ये वो स्टेज है जो हिम्मत वाले लोग करते हैं। उसके बाद स्टेज 5 आती है। स्टेज 5 जो है उसे कहते हैं डीप लव फेज। डीप लव फेज में जो लव है वो मैच्योरिटी की हदों पे चला जाता है। उसमें छोटी छोटी बातें बोझ नहीं लगती, वो एक दूसरे को बोझ नहीं समझते, छोटी छोटी बातें इख्तलाफात की वजह नहीं बनती, एक दूसरे पर ट्रस्ट होना शुरू हो जाता है। अपनी बिल्डिंग को और ऊपर ले जाते हैं और उसी को एक खूबसूरत घर बनाते हैं, उसको एक खूबसूरत बिल्डिंग बनाते हैं और उसमें छोटी छोटी चीज़ें उनके रास्ते में रुकावट नहीं बनती। वो इधर उधर की बातें, लोगों की बातों में डिफरेंसेस पैदा करने की सलाहियत पैदा नहीं कर सकते। छोटी छोटी बातों को वो इग्नोर कर जाते हैं
और वो एक दूसरे पे ट्रस्ट करना शुरू करते हैं। उसके बाद स्टेज 6 शुरू होती है, जो सबसे कमाल की स्टेज है, उसे लेगेसी कहते हैं। वो प्यार, वो लव सिर्फ दो लोगों तक महदूद नहीं रहता, बल्कि वो प्यार अगली नस्लों तक मुंतकिल हो जाता है और एक दूसरे की वो दोनों स्ट्रेंथ बन जाते हैं, एक दूसरे की इंस्पायरेशन बन जाते हैं, एक दूसरे के आइडियल बन जाते हैं। यही वो स्टेज है जो इंसान को असल लाइफ है, यही वो शादी का असल हुस्न है, यही शादी की असल खूबसूरती है। याद रखिए, लेगेसी शादी की असल खूबसूरती है, ना कि पहली 2 स्टेजेस जिसमें ड्रीम फेज़ है। असल खूबसूरती वही लोग जीते हैं जो लेगेसी में पहुँचते हैं। जी, लेगेसी में पहुंचने वाले लोग हमेशा अपनी शादी को सही जीते हैं। यहाँ पे उनके दरमियान कोई चीज़ उनको अलग नहीं कर सकती। जो लोग अपने जो कपल जिनसे आप प्यार करते हैं और जो अपने लवर्स हैं, उनको आप ये वीडियो ज़रूर शेयर करें ताकि आप लेगेसी से रहें, ना कि आप ड्रीम फेज़ में रहें। बहुत शुक्रिया, थैंक यू।